हेलो फ्रेंड, यूट्यूब में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारे यहाँ पे कतौरा गांव में श्री किसका मकान है, श्री रितेश गौड़ जी का मकान है। और देख सकते हैं आप लोग, एक कटरेन और दीवार के बीच में इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा घुसा हुआ है। परिवार के लोग डरे हुए हैं। आइए इसको निकाल कर बाहर करते हैं ताकि इसकी भी जिंदगी बच जाए और परिवार वाले भी सुरक्षित रहें। दिखा दो। हे दे आगे, हे दे हट बोले हट। हाँ ये रुक भाई रुक गया भाई, अपन ये सब टहल होना देखो। घूम गया फिर घूम गया वहीं जा रहा है। हाँ फिर से घूम ही जाता है। हुनिया नजर का पड़वा हुनिया चाह पकड़ो। फोन कर रहा है यहाँ तक बड़ी तेज फोन मोटा है। मुझे फोन कर रहा था। पकड़ा क्या पूछिए जाता हुआ हट जा देखिए ऊपर भी ये सटा और बनने चढ़े हुए हैं। एगो बात ले वाला भाई, एगो बात ले दो गो बात कट रहा है भाई। ऐसे सामने इधर से निकल रहा है। जूम करो थोड़ा यार, जूम करो। स्टार्ट चल रहा है बहुत बड़ा है। ऐसे ज्यादा जूम ना हो पाए मित्र। अब नहीं होता है कोई देर डीएसएलआर लो डीएसएलआर आवे तो बाहर में आवे तो लागे यार कोबरा अरे लाइट चलता है। लाइट चलाओ लाइट ओके मत ए बांस ले आओ हो। ए मार के छोटा कैसे उठेगा? छोटा हो नहीं ठेकना बड़ा कम है। हाँ पब्लिक लाइट भर ले दोस्तों, ऐसा सांप अगर किसी को काट लेता है तो सीधे सदर हॉस्पिटल जाए। झाड़ फूक के चक्कर में बिल्कुल भी ना पड़े तो तुरंत के, नहीं तो मौत निश्चित है। दोस्तों, इसका एक ही इलाज है, सदर हॉस्पिटल, जहाँ एंटी वेनम मिलता हो। एगो डब्बा मंगा दे।
दोस्तों ये वीडियो देखकर कोशिश न करें, इस काम के लिए पहले ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है। दोस्तों ये बारिश के वजह से घर में घुस आया था सुबह के चक्कर में। तो मेरा YouTube चैनल है महादेव के नागराज। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो शेयर करें ताकि लोगों के और लोग जीव जंतुओं को बचाएं, मारे ना। ये लोग पृथ्वी पर आए तभी इंसान पृथ्वी पर है। गेहूं के काटी हम लोग काटी तो हम लोग उतने कमवा करी दोस्तों ये सांप बिना छेड़छाड़ के किसी को डरता नहीं है। खड़ा हो गई दूध पिएगा? नहीं सांप दूध पी लेगा तो मर जाएगा। इसके अंदर पचाने की क्षमता नहीं होती। ये चूहा खाता है, मेढक खाता है, मांसाहारी जीव है ये। पब्लिक की तरफ सबसे बढ़िया दवाई है पेट्रोल डीजल छिड़काया जाता है। अरे तो ओकरे बाद अगर मौका पाई तो इतना तेज काटी पीछे के काट ले फिर बचेले चांस नहीं। मेडिकल जांच उनका केमिकल जैसे आदमी के ऊपर तेजाब फेंका जाला काम करला वही तरह लोग ऊपर माटी तेल काम करला। माटी तेल कबो नहीं फेंके चाहिए। माटी तेल डीजल को ऊपर नहीं फेंके। जब जानकारी हो गई दोस्तों देख वीडियो देखकर बिल्कुल भी इसका काफी मतलब नहीं तो तुरंत ये मौत के भाग में मुड़िए सही करो ढक्कन लगाओ। इसका ढक्कन वाला सही नहीं है। ढक्कन दबा ढक्कन चलो सुबह ये तो मुड़ी ऊपर ही है। ढक्कनवा नहीं ठीक बा। सुबह मंगाता हाथ धोए पानी साबुन नहीं चाहिए खाली पानी। अब नहीं होता के जा रहा है तनी कहां भागी। हां थारा वो में कमरों में रहता मैं थोड़ी भागल थोड़ी बस देखत रहे। अरे चलिए वैसे इनके पास अरे चला इतना देर से पता नहीं कब से ही रहल हो केहू के नुकसान नहीं पहुंचो। सबसे बड़ी बात मकान न लो बाटे पुलिस क्या करिए